हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है राहिल और आज मैं फिर से आपके लिए एक नया वीडियो लेकर आया हूँ। ये एक वॉल फैन है। तो ये जब चलता है तो आवाज़ मार रहा है, जैसे कि मैं आपको चालू करके बता देता हूँ। ये देखो, इसमें जो है बहुत आवाज़ आ रहा है जब चल रहा है तो इसे हम रिपेयर करने वाले हैं। तो चलिए इसे सबसे पहले हम खोल लेते हैं। ये बहुत ही जाम हो गया है, बहुत हार्ड चल रहा है, तो इसे हमें फ्री करना होगा। सबसे पहले हमें ये 4 नट खोल लेने हैं। ये नट खोलने के बाद हमें जो इसके पीछे का कवर है ये निकाल लेना है। पीछे का और आगे का कवर निकाल लेना है हमें। इसके बाद जो है ये मोटर ओपन हो चुकी है। ये बहुत ही जाम है। इसके बाद जो हमें इसके नट के पीछे के जो 4 स्क्रू है इसे ओपन करना है। चलिए मैं इसे जल्दी से ओपन कर लेता हूँ। ये देखिए, ये चारों नट मैंने खोल लिए। अब हमें जो है इसे इसका ये जो आगे का ये पिन है ये भी निकाल लेना है। इसके बाद जो है इसे हमें पीछे निकाल लेना है और इसी तरह ये रॉड हमारा जो है निकल जाएगा। इसके बाद जो है इसे हम साइड में रख देते हैं। और ये जैसे कि आप देख सकते हो इसमें ये पूरा ख़राब हो चुका है। इसमें पूरा ये ग्रीस जम गया है, ग्रीस या ऑयल कुछ गंदा सा। इसके बाद जो है हमें ये भी साफ़ करना है और पीछे का भी साफ़ करना है। तो इसे सबसे पहले हम कपड़े से पोंछ लेंगे आगे का रॉड। इसके बाद हम इसे भी कपड़े से पोंछ लेंगे, इसे और पीछे भी। ये जो है ये पॉलिश पेपर है, इससे हमें इसे रब कर लेना है आगे और पीछे दोनों तरफ, और इसे भी रब कर लेना है। इसके बाद जो है हमें यहाँ पर ऑयल डाल लेना है थोड़ा। ऑयल डालने के बाद हमें इसका बुश चेक करना है कि अगर इसका बुश ख़राब हुआ है या नहीं। इसे हमें डालना है अंदर और इसे हला कर देखना है। इसका जो है बुश ख़राब हो चुका है, ये बहुत ही ज़्यादा हल रहा है।
ये देखिए साइड में हलना नहीं चाहिए, इसका बुश ख़राब हो चुका है, तो इसका हमें बुश चेंज करना पड़ेगा आगे का। इसी तरह हमें पीछे का भी बुश चेक कर लेना है कि पीछे का बुश अगर ख़राब है या नहीं। ये देखिए पीछे का पार्ट अंदर डाल के इसे, ये देखिए हल नहीं रहा है, इसका मतलब पीछे का बुश जो है वो अच्छा है, उसे हमें चेंज करने की ज़रूरत है नहीं। ये देखिए ये नया बुश लाया हूँ मैं, इसे अब मैं आपको डाल के बता देता हूँ ये अगर हल रहा है या नहीं। ये देखिए ये बुश में डाल के आपको बता देता हूँ, ये बिल्कुल भी नहीं हिल रहा है, ये एकदम फ्री है और हिल भी नहीं रहा है, तो ये बुश अच्छा है, ये मैं चेंज करने वाला हूँ। तो चलिए इसके आगे का बुश जो है, इसके ये दो नट हमें खोल देने हैं, ये दो नट, और वो बुश जो है आसानी से निकल जाएगा। ये देखिए इसका ये जो बुश है ये ख़राब है, ये ख़राब बुश है, और ये जो है ये नया डालने वाला हूँ मैं। ये देखिए ये इसमें से बीच में रख कर इसके बाजू में ये जो नामडा बोलते हैं इसे, ये रख देना है, और इसका क्लिप फिर से जैसा था वैसे लगा लेना है, और इसके दोनों नट हमें फिर से लगा लेने हैं। अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आते हो तो इसे लाइक सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा, और अगर आप कुछ नई इंटरेस्टिंग चीज़ सीखना चाहते हो तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। ये देखिए ये दोनों नट अभी हमें टाइट कर देना है। देखिए अभी जो है ये रॉड में डाल देता हूँ और इसे फिट कर देता हूँ जैसे मैंने निकाला था वैसे ही, और मैं इसको लास्ट में आपको चेक कर कर बता दूँगा। ये देखिए जैसे निकाला था वैसे ही हमें फिट कर देना है। अब मैंने जो इसके चारों नट लगा लिए हैं, और मैं अब आपको इसको ऑन करके बता देता हूँ कि हमारा जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हुआ है या नहीं। और हाँ एक ज़रूरी बात, हमारा जब भी पूरा काम होगा हमें यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा ऑयल डालना है। ऑयल से क्या होता है, इसमें आवाज़ जो है वो बिल्कुल भी आएगा नहीं। दोनों तरफ आपको आगे भी डालना है और पीछे भी डालना है। ये देखिए अभी मैंने ऑयल तो डाल दिया, अब मैं इसे आपको ऑन करके बता देता हूँ। ये देखिए फ़ैन जो है वो घूमने लग गया है, और इसका आवाज़ जो है बिल्कुल नई के बराबर है, कुछ भी आवाज़ नहीं आ रहा है। तो हमारा जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो चुका है। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा, और अगर आप कोई नई चीज़ सीखना चाहते हो रिपेयर करने के लिए तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। थैंक यू वेरी मच।